एक्स की पावर रूट एक्स की पावर रूट एक्स की पावर रूट एक्स इनफाइनाइट तक जा रहा है, किसके बराबर है? 1/2 के बराबर है। तो आपसे पूछा एक्स का मान क्या होगा। एक्स की वैल्यू 2% है, लेकिन यहाँ पे देख लेते हैं कितनी है। देखो जहां से पैटर्न रिपीट होना शुरू हो जाए वहां से पकड़ लो। आप ये देखो मेरे दोस्तों क्या बोला है मैंने सवाल में। आप कहोगे सर रूट एक्स की पावर रूट एक्स की पावर रूट एक्स की पावर रूट एक्स, यही तो आपने 1/2 लिखा है, तो यही तो 1/2 है। आप बोलोगे आंसर बराबर 1/2। अब देखो रूट एक्स क्या होता है? रूट एक्स होता है मेरे प्यारे में एक्स की पावर 1/2, और 1/2 का भी 1/2 करोगे तो कितना हो जाएगा भाई? पावर 1/4 हो जाएगा। एक्स कितना आएगा मेरे प्यारे भाई? दोनों तरफ से पावर 4 करेंगे, 1/2 की पावर 4 यानी कि 1/16 सवाल का आंसर है। बताओ, है ना मजेदार?